الحمد لوليه والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه المتأدبين والسلام على أبي حنيفة وأحبابي فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا. جميعا. ولا تفرقوا. صدق الله العظيم. دشت بلا کو عرش کا زینہ بنا دیا. جنگل جنگل کو مصطفیٰ کا مدینہ بنا دیا. چھوا جو کنکروں کو تو دھول بنا دیا. آیا جو قدموں میں ہر جنتی بنا دیا. واہ حسین واہ حسین یا حسین وا حسین تو نے مرنے کو جینا بنا دیا. فقد قال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه صلى الله عليه وسلم مخبرا وحاكما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا
أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. مل کے درود پاک پڑھیے ذرا. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا إمام الأولين والآخرين. الصلاة میرے خیال نال درود پاک تے سارے نو آندا ہی ہے تے مل کے پڑھو ذرا کو الصلاۃ مل کے ذرا ایک دو باری پڑھ لو ذرا کو الصلاۃ والسلام. سلطان کربلا کو ہمارا سلام ہو. سلطان کربلا کو ہمارا سلام ہو. جانان مصطفیٰ کو ہمارا سلام ہو. جانان مصطفیٰ سلام ہو. عباس نامدار ہے زخموں سے چور چور اس پہ کرے وفا کو ہمارا سلام ہو. اس پہ کرے وفا کو ہمارا سلام ہو. اکبر سے نوجوان بھی رن میں شہید ہیں. ہر دال بارزا کو ہمارا سلام ہو. جانان مصطفیٰ کو ہمارا سلام ہو. اصغر کی ننی جان پہ لاکھوں درود ہو. محفوظ و بے خطا کو ہمارا سلام ہو. تیغوں کے سائے میں بھی عبادت خدا کی
की बुरहान औलिया को हमारा सलाम होकर शहीद काब की कश्ती तरा गए नाने के उस प्यार को हमारा सलाम हो। नासिर विलाए शाह में कहते हैं बार बार उम्मत के पेशवा को हमारा सलाम हो। उम्मत के पेशवा को हमारा सलाम हो। सुल्तान करबला को हमारा सलाम हो। करीम जल्ल शानहु व अतम बुरहानहु वहदहु ला शरीक लहु लहुल मुल्क व लहुल हम्द युहयी व युमीत व हुवा हय्युल ला यमूत अबदन अबदा। जुल जलाल वल इकराम ला शरीक लहु ला जिद्द लहु वला निद्द लहु वला फौक लहु वला तहत लहु वला यमीन लहु वला यसार लहु वला जिस्म लहु वला जसीम लहु वला मिस्ल लहु वला मिसाल लहु वहदहु ला शरीक लहु। अल्लाह करीम जल्ल शानहु दी हम्द व सना हम दिलम यजल और ला यजाल तो ला तदाद और बेहिसाब दुरूद सलाम व हुजूर नबीयुल हरमैन इमामुल किबलतैन वसीलतुना फिद्दारैन महबूब रब्बुल मशरिकैन वल मगरिबैन जद्दुल हसन वल हुसैन मौलाना व मौला सकलैन अबुल कासिम जनाब मोहम्मद मुस्तफा। सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम आका करीम आका लजबाल आप दे मुकद्दस और मुबारक बरगाहे आलिया दे हुजूर हदीया ए दुरूद सलाम व हदीया ए मनकबत बहुजूर शहजादा गुलगुल कुबा राकिब दोश मुस्तफ़ा परवुरदा अगोश खातमुल अंबिया नूर बैते सैयदतुल निसा बहार चमनस्ताने सैयदुना अलीयुनिल मुर्तदा नूर अजमने सैयदुना हसनुल मुज्तबा इमाम आली मुकाम सैयदुश्शुहदा इमाम हुसैन अलैहि सलातु व तस्लीम रज़ियल्लाहु अन्हु
خاندانی اہل بیت پاک دے حضور ہدیہ منقبت عقیدتن پیش کرنے تو بعد ارباب فکر و دانش حاملین عقائد قرآن و سنت ادب خردگان نگاہ محبت میری جماعت نے خوبصورت اور خوبرو گشود مسلمان بھائیوں لائق ست تکریم و تسلیم و تعظیم عزیز بزرگوں عظیم ثنا خانان علماء کرام منتظمین محفل میرے نوجوان شہزادے عاشق رسول محمد لقمان بھائی اور انہوں نے جملہ رفقا اج دی اس خوبصورت بزم دے اندر تھوڑے علاقے دے معروف اور نمایاں چمک دیاں جبینہ والے علماء حق خصوصاً قبلہ چشتی صاحب قریشی صاحب اور دیگر اور عظیم ثنا خانہ کونین صاحب اور میرے تو قبل عالمی شہرت یافتہ احمد رضا جماعتی بھائی خوبصورت حسین و جمیل حاضری پیش فرما رہے ہیں میں دعا گو ہاں کہ رب تعالیٰ تو انو سارے انو اور میں نو قرآن و سنت سن کے عدت عمل دی توفیق عطا فرمائے کافی نوجوان بکھرے ہو ان کچھ بازار ہیں کچھ بار کچھ دیوارہ نہ لگے ہو ان میرے گئے ہیں بچے بیٹھے ہیں کافی میں چاہوں گا کہ تسی نوجوان اگے اگے ذرا تشریف لے آؤ تاکہ قرآن و سنت دے مطابق میں تمہیں پیغام دے سکاں اور تسی ذمہ دار لوگ ہو تھوڑی مہربانی ہوئے گی اگے اگے آ جاؤ ذرا مہربانی اگے آ جاؤ ذرا ایک دو منٹ اگے آ جاؤ بیٹھے مہربانی جڑے دوست باہر نے وہ بھی تشریف لے آؤ جن نے حسینی ہوں کوئی پیچھے نہ رہے اگے ہو جاؤ مہربانی نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری پوری کائنات گفتگو دا پہلا جملہ شروع ہو چکے ہے تو جو فرمانا پوری کائنات بڑے بڑے مذہب تے بڑے بڑے عقیدے تے بڑے بڑے فرقے تے بڑیاں بڑیاں فرقیاں حتیٰ کہ یہودی اپنے آپ کو جھوٹا کہنے سے تیار نہیں عیسائی اپنے آپ کو جھوٹا کہنے سے تیار نہیں جے تے تساں کچھ سننا ہے تے جے مولوی دا ٹھٹ سواد ویکھنا تے پھر اور بڑے سن تے میں پانچ تن دا صدقہ پنجہ سالہ بعد پھر آ گیا تے پنجہ دا نوکر میری گل سنیں بنتے ہو وفادار تو وفا کر کے دکھاؤ کہنے کی وفا اور ہے کرنے کی وفا اور ہے جے تسی شیر سن کے ہن بھی نہ بولے تو میری دعا ہے اللہ کرے تسی پھر فوت ہون تک کدھی بولو بھی نہ میں جڑا جملہ کہن لگا پہلے وہ سن لینا پھر ضمیر نو پوچھنا بولنا چاہی دیکھنے علی کا زیب و زین زندہ ہے ایڈی ہولی علی گھلی نہیں اوہ کتے محرم چڑھے آتے تو اسی سنن لگے سارے ہاں لوگاں فقیر بھی پڑھن لگے درہ گال غور نہ سننا علی کا زیب و زین
तुहाडे चो जिहड़ा जिंदा है ओही बोलेगा ना जिंदा है। फातिमा के दिल का चैन मैं क्या सी जड़ा हुन ना बोले वो क्यामत तक फिर बोले भी ना। न पूछ वक्त की खामोश किताबों से, जब सुनो अजान तो समझो हुसैन जिंदा है। उच्ची बोलो यार उच्ची बोलो। इस वास्ते तो मैं थोड़ा जहा गल सुनाइए कि जाग के गल सुनया करो। मेहरबानी मैं अर्ज ये कर रहा कि पूरी दुनिया च कोई बंदा अपने आप को झूठा कहने वास्ते तैयार। बड़ी फिक्री गुफ्तगू है मेरी, सवाद ते मबनी नहीं नसाब ते मबनी है। जाग के सुनना ते तेरे महफल खत्म होने तो बाद तेरा जमीर कहेगा कि मैं कुछ सुन के आया। बड़ी संजीदगी नाल ना मैं ठा ठा करके आसान आया ते ना रवान आया, मैं ते जिक्र पाक सुनाना है। ते जिक्र सुन के जड़ा मुस्कुराए वो भी पाकां वास्ते, जड़ा आंसू बहाए वो भी पाकां वास्ते। मैं फिर दोबारा रबत जोड़ना चाहना कि कायनात च कोई ऐसा बंदा नहीं वो किसी मसलक ना तलक रखे, किसी जमात ना तलक रखे। उन पूरी दुनिया जानती है कि बुत्ता नू बना के अपने हत्थां दे नाल उन्हूं पूजन वाला झूठा है, मगर वो भी अपने आप नू झूठा कहिंदा। तुहाडे कोल हमसाया मुलक गाय का पेशाब पींदा है, अकल नहीं मनदी, मेडिकल थ्योरी दे बार नाल गंद है, मगर लोग पींदे और इबादत समझ लो। इसे तरह हर बंदा अपने आप को सच्चा कहता है। मुसलमान च भी कई फिरके, कलमा पढ़ने वाले कई तबके, कोई बंदा अपने आप को झूठा कहता, मगर सारे सच्चे। सच्चा कोई मैं अपने मुंह नाल कहना मैं सच्चा, कोई कहता मैं सच्चा, कोई कहता मैं सच्चा, कोई कहता मैं सच्चा। सच्चे सारे नहीं, सच्चा कोई एक है। मैं कह सच्चा है, तुसी कहो सच्चा है, मुमकिन है गलत होवे, पर जिन्हों कुरान सच्चा आखे अल्लाह तो उन्हें सलामत रखे। मैनू कहना नहीं पिया, तुसी खुद बोले हो, मैं लगता जी मैं तुम सुनन दा कुछ चज है। सारे सच्चे नहीं, सच्चा कोई तो लभना पैना, बिन लभे हो लभदा नहीं। कहंदे सारे ही ने, एक बुल्ले शाह दा जुमला कहन लगा, अगो तेरी मर्जी होवेगी, मर मर आके पहुंचे हाँ इंजना सजना बुआ टो। ये मेरे शेर सुन के मैं आया पढ़ने, तुसी जाके सुनना जो मैं कहन लगा। मर मरा के पहुंचे हाँ इंजना सजना बुआ टो, साडे कोल ने गल्लां दो अपना कर या साडा हो। मेहरबानी अल्लाह तो सलामत। हुण मैं पढ़न लगा कुरान। कुरान पढ़ ही हो सकता जिदा तल्लक हुसैन नाल हो। चिमटे वजाण वाला कुरान नहीं पढ़ सकता, नसीबो लाल दे गाने सुनने वाला कुरान नहीं पढ़ सकता, आरफ लोहार ते अताउल्ला ईसा खेल भी सुनने वाला कुरान नहीं पढ़ सकता, गुलाम अली ते दीगर कंजरां नूं सुनने वाला कुरान नहीं पढ़ सकता। कुरान वही पढ़ सकता है जिदा उठना भी हुसैन नाल बहना भी हुसैन। मैं जुमला कहन लगा, पंजाबी जुबान अपनी फितरी ते मादरी जुबान है, जिन्हों चस होवे जिदे नाल होवे
वो कुरान पढ़ता है सानू चासे हुसैन नाल। तुसी मेरे जुमले की चस नहीं ली। तो जेड़े बंदे नू स्वाद ना आवे उहदे विच स्वाद नहीं हुंदा। जरा जाग के सुनना, बड़ी मेहरबानी होएगी। हुसैनी बैठे हो, मैं तुहानू सलाम आना। फकीर दी गुफ्तगु सुनी, तेरिया आने वाली नस्लां भी हुसैन हुसैन करन। कुराने पाक दा चौथा सिपारा इब्तदाई औराक विचों एक आया करीमा दा जुस तिलावत करन दा शर्फ हासिल कीता। कुरान दा वअतसिमु बिहब्लिल्लाहि जमीअ। हुण मैं कुरान पढ़िया ते तुसी बोले नहीं। फरमा वअतसिमु बिहब्लिल्लाहि जमीअ, और मजबूती से पकड़ो तुम अल्लाह की रस्सी को। जमिया सबके सब, सुन्नी वाबी दुबंदी शिया सारे दे सारे तर्जमे पढ़। हजरत अलामा मौलाना यूट्यूब ते मौलवी को आयत का तर्जमा सुन। तर्जमा ए, और मजबूती से थामो तुम अल्लाह की रस्सी को। सब के सब, वला तफर्रकु, और फिरकों में तकसीम ना हो जाओ, और फिरकों में ना बट जाओ, फिरका बराइयत ना फैलाओ। अल्लाह की रस्सी को मजबूती पढ़ो। हब्लुल्लाह, या अल्लाह ये जड़ी रस्सी नू फड़न दा हुक्म दित्ते ही है किथे? फरमा लाबला लमकदी होंदी तो सारे ही फड़ लैनी सी। तुसी मक्के गए हो गए, को रस्सी लमकदी वेखी दे नहीं? बोलो, मत वेखी होवे किसे खुडे नुकरे अगे पिछे किधरे वेखी होवे? मेरे तो हट के किसे मौलवी नू पूछ लैंदे को लमकदी होवे? नहीं। मदीने गए को रस्सी लमकदी होवे? बगदाद गए को रस्सी लमकदी होवे? करबला मुल्ला शरीफ गए को रस्सी लमकदी होवे? ओ बोलो ते सही। इंग्लैंड, यूरोप, अफ्रीका, दुनिया के सारे मुल्क, हिजाज तो लैके यमन तो लैके मसर तो लैके फलस्तीन तो लैके पाकिस्तान तो लैके मशरक़ वुस्ता ते ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ जिथे मर्दी जा कोई रस्सी लमकदी नहीं। या अल्लाह रस्सी केड़ी है जिन्हू मजबूती नाल पकड़ना है, जिन्हू जोर नाल पकड़ना है? कुरान दी तफसीर दे चार मरतबे, पहली कुरान दी तफसीर कुरान नाल, दूजी कुरान दी तफसीर मुस्तफा दी जुबान नाल, तीसरी कुरान दी तफसीर मुस्तफा दे पाक सहाबा दे अकवाल नाल, चौथी कुरान दी तफसीर आइमा मुज्तहिदीन दे अकवाल नाल। पंजां नूं मन्नण वाला कुरान नूं मन्नण वाला जुमले ते गौर करे। जदों कुरान को पुछिया, कुरान सिरात मुस्तकीम से चल के मैं नजात पाना चाहना, है गुनाहगार, है सियाकार, है बदामाल, मगर मैं पाकां दे रस्ते ते जाना चाहना। एंदन मैं सच्चा, एंदन मैं सच्चा, एंदन मैं सच्चा, मैं ना मैं सच्चा। मौलवी पीर अल्लामा मुफ्ती शेखुल कुरान, कुरान एक नबी एक, किताब एक, हसन एक, हुसैन एक, अली एक। दूजा अली है, कुछ बोल दे नहीं तुसी। दूजा अली है, दूजा हसन है, दूजा हुसैन है, कुछ बोलो। कोई दूजा मोहम्मद है? आखिरी नबी मेरा नबी मोहम्मद है। अच्छा, मैं एक जुमला, मेरी तकरीर का मौजू है नहीं, मगर अकीदा खत्म नबूत का बयान कर जा। मैं एक गल दसो, मेरा पुत्र होवे ते खतीब होवे, पीर का पुत्र होवे ते पीर होवे, जे नबी कोई बनदा ते फिर हक ते अली ते हुसैन दा सी ना? जे बनदा ते उन्हां दे खानदान चो को बनदा? हिंदुस्तान दा काना ते नाना बनदा? तुसी नौजवान सिखदे ही नहीं। ओ भाई, जे बनदा, जे बनदा है कोई नहीं।
अकीदा मैं ते वैसे समझाने कह रहा ना, जे दा लफ्ज भी बोलना नहीं चाहिए, मैं ते समझाने कह रहा वो जे बनदा ते नबी दे मोढ़ियां ते बहन आला, सीने ते खेडन आला, जुबान नु चूसन आला। यार जे सुनना जे ते उची आखो सुभान अल्लाह। मैं दोबारा लफ्ज कहांगा, मोढ़ियां ते बहन आला, सारी दुनिया के उलमा कहंदे हुसैन नबी दे मोढ़ियां ते बहंदा रहा, फकीर केलानी नहीं कहंदा हुसैन मोढ़ियां ते बहंदा रहा। ओए बहंदे ते बड़े बड़े नानियां दे मोढ़े ते हैं, नबी हुसैन नु बिठांदा नहीं रहा, नबी हुसैन नु मोढ़ियां ते बिठा के सजांदा रहा। सदर रियाज साहब रोज तुम उलामा ते बड़े बड़े खुतबा सुनते ते बुलांदे हो, मेरे जुमले दी तुसी कदर नहीं की थी। मैं दोबारा कहना चाहना, वो नानियां दे मोढ़ियां ते बिठांदे ते सारे ही ने, पर नबी मुस्तफा हुसैन नु बिठांदा नहीं, हुसैन नु मोढ़ियां ते बिठा के सजांदा है। इस वास्ते ते ओदे वर्गा कोई नजर नहीं आंदा। वाह हुसैन, उची आखो वाह हुसैन। ना ना जरा दिल ठार जरा सारे आशकां दा, वाह हुसैन। जरा जाग ना, फरमा अल्लाह दी रस्सी मजबूती नाल पकड़ो, अल्लाह दी रस्सी मजबूती नाल पकड़ो। कोई कहंदा अल्लाह दी रस्सी फलानी, कोई कहंदा फलानी, कोई कहंदा फलानी, मगर अपनी अपनी तफसीर ते अपना अपना मजहब ते अपना अपना अकीदा, अपनी अपनी बोली नहीं चलेगी। कलमा पढ़ने वाला मेरे नबी दी हदीस पढ़ने वाला, नबी दी हदीस मनने वाला, मैं रावी दा नाम ले रहा ज़ैद इब्ने अरकम। ज़ैद इब्ने अरकम हो है जिदे घर विच मुस्तफा पहला कैदा इस्लाम दा सहाबा नू पढ़ांदा रहा, उम्मत नू जगांदा रहा। इस्लाम दी पहली यूनिवर्सिटी, इस्लाम दा पहला स्कूल, इस्लाम दा पहला कॉलेज दारे अरकम। قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اني تارك فيكم ما ان تمسكتم به لن تضلوا بعد احدهما اعظم من الاخر كتاب الله حبل ممدود حبل ممدود حبل ممدود حبل ممدود من السماء الى الارض। मेरे नबी ने सहाबा नु बुलाया, कोल बिठाया, करम फरमाया, नूर वाली जुबान नु हलाया, फरमा लोगो मैं तुहाडे विच दो चीजा छोड़ के जा रहा, एक दूसरी नालो बड़ी, दूसरी ओदे नालो बड़ी, ओ ओदे नालो बड़ी, ओनु वेखेंदे ओ बड़ी, ओनु वेखेंदे ओ बड़ी। या रसूलल्लाह दो चीजा केड़ियां? फरमा मैं गारंटी कर रहा, मैं मुहम्मद मुस्तफा गारंटी कर रहा, तुसा उस दो चीजा नु मजबूती नाल पकड़ लिया ते तुसी कदी गुमराह नहीं होवोगे, कदी तुसी बेदीन नहीं होवोगे, कदी तुसी सिरात मुस्तकीम तो हटोगे नहीं। अल्लाह दे नबी ओ दो चीजा केड़ियां? फरमा पहली अल्लाह दी रस्सी, अल्लाह दी रस्सी। कुरान भी आंदा अल्लाह दी रस्सी, नबी भी आंदा अल्लाह दी रस्सी। या रसूलल्लाह रस्सी है की है? फरमाया आसमान तो जमीन तक लटक रही है, हजूर नजर नहीं आती, जरा दिखाओ ना। फरमाया और रस्सी अल्लाह दा कुरान है, और रस्सी अल्लाह दा, जरा बोलो अल्लाह दा, कुछ बोलो जरा अल्लाह दा कुरान है। तो जिन्हें साल च एक बारी पढ़िया हो, जिन्हें रोजिया च भी पूरा ना पढ़िया हो, ढिड पीड़ हो तो कुरान पढ़न आ लिया, गोडे पीड़ हो तो कुरान पढ़न आ लिया, अब्बा बीमार हो तो कुरान पढ़न आ लिया, पुत्रां ते धीआं दे रिश्ते ना आउंदे होण ते कुरान पढ़न आ लिया, फैक्ट्री ना चलदी होवे ते कुरान पढ़न आ लिया, फसल चंगी ना होवे ते कुरान पढ़न आ लिया, बारिश ना बरसे ते कुरान पढ़न आ लिया। कदी पुत्र दे सेरे बन्ने होए ने उदों ते तू खुसरे बुला लैना, उदों कदी चिश्ती साहब नूं ते कुरैशी साहब नूं बुला के क्या आई, जरा मदरसे चो तालिब इल्म लै के आओ, अज मैं हुसैन दे नाने दा कुरान पढ़ाना चाहना। कदी असीं गौर कीते? नौजवान लड़के बैठे हो, शहजादे बैठे हो, अपने अपने बच्चों को कुरान पढ़ाना लिया, तू तो फर्जी कुरान पढ़ाना है, तू तो कहना विचोला लग जाए बस,
तो ते अपने बेटे नू बिकन हाउस च पढ़ाना चाहना है, तो ते अपने बेटे नू सिटी स्कूल सिस्टम च पढ़ाना चाहना है, तो ते अपने बेटे नू अलाइट सिस्टम च पढ़ाना चाहना है, तो ते अपने बेटे नू आला तो आला ट्यूटर दे कोल ट्यूशन पढ़ाना चाहना है, तो कभी कुरान पाक दे वास्ते किसे मुस्तनद कारी दा इंतखाब कीता, किसे मुस्तनद आलिम दीन दा इंतखाब कीता, कभी अपने मस्जिद दे उस्ताद साहब नू पुछिया मैं बेहतरीन कुरान किते पढ़ावा, मैं बेहतरीन तालीम कुरान वास्ते किते पढ़ावा, तेरा पुत्र पता नहीं कुरान पढ़ता है कि नहीं पढ़ता, तेरे पुत्र दा मैनू नहीं पता, पर जिदी गल मैं कर रहा नबी दा पुत्र कुरान पढ़ता है, अली दा पुत्र कुरान पढ़ता है, जहरा दा पुत्र कुरान पढ़ता है, तू ना बोले तो मैनू दुख लगेगा, जिदा बाप सवारी ते सवार होण तो पहले एक पैर रकाब च रखे, दूजा सवारी दी पुश्त ग्रास करके अजे रकाब च ना जाए, अली दा लू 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 कुरान पढ़े ते अली अलहमद तो लेके वनास तक सवारी ते सवार होन तो पहले कुरान पढ़ छड़े। मैं उस हुसैन दी गल पिया करना जिदा बाप कुरान पढ़े, जिदी माँ कुरान पढ़े, जिदा भाई कुरान पढ़े, जिदा नाना कुरान पढ़े, जे नबी मदीने विच कुरान मदीने विच, नबी खैबर विच कुरान खैबर विच, नबी बदर विच कुरान बदर विच, नबी हिजरत विच कुरान हिजरत विच, नबी ओहद विच कुरान ओहद विच, नबी कयाम विच कुरान कयाम विच, नबी सजदे विच कुरान सजदे विच, नबी गमी विच कुरान गमी विच, नबी मैदान विच कुरान मैदान विच, नबी हुजरा आयशा विच कुरान हुजरा आयशा विच, नबी मक्के विच कुरान मक्के विच, नबी मदीने विच कुरान मदीने विच, अजे भी नहीं बोलिया ओदे पुत्र दा धड़ करबला विच सिर दमिशक दे बाजार विच हुसैन दफनल नात नहीं पड़ी मुहम्मद दा कुरान। एडी पाक शायद दफ है तो मसीते भी बजाया करो, ऐथे की भी होंदा जिक्र बोलो, ऐथे की भी होंदा मेरे लो वेखो उची बोलो की होंदा पिया, उची बोलो की होंदा पिया, तो जे मस्जिद तो बाहर होवे तो फिर की होंदा पिया जिक्र बोलो, फिर की होंदा पिया बोलो तो सही, तो जेड़ी चीज इत्थे जायज है वो बाहर भी, तो जेड़ी चीज इत्थे जायज है वो बाहर भी, तो जेड़ी उत्थे नहीं जायज है वो इत्थे जायज है, तो जी इतने नहीं जायद उत्थे जायद, तो फिर तेनों अज तक किसी दसिया ही नहीं, फिर तू महफलों के कन्ना का स्वाद पूरा करने वास्ते करना है या अल्लाह रसूल नूं राजी करने वास्ते करना। मैं एक शेर पढ़न लगा, जे तुसी नौजवान हुण तड़पे ना ना तो मेरी दुआ है कि तुसी तड़पो, क्योंकि तुसी इकबाल के शहर के रहने वाले हो, या रब दिले मुस्लिम को वो जिंदा तमन्ना दे जो कल्ब को गर्मा दे जो रूह को तड़पा दे, मैं बुलबुल नाला हूँ इस उजड़े गुलिस्तां का, तासीर का साइल हूँ मोहताज को दाता दे, तू शिया ते सुन्नी बड़े सुने होंगे पर फकीर केलानी शेर पढ़न लगे, जे हुण तू बोलिया ना ते अल्लाह करे बोले ही ना, फिर तू चौधरी शुजात हर गुनगुना हो जाए, तू गूंगा ही हो जाए, हमारा इश्क का रिश्ता है उस कबीले से, हमारा इश्क का रिश्ता है, हमारा इश्क का रिश्ता है, टोला के नचन वाला इश्क नहीं, कुड़ियां वेख के भूतन वाला इश्क नहीं, मेलिया ते जाके तमाशे करने वाला इश्क नहीं, सण हमारा इश्क का रिश्ता है उस कबीले से जहां कटे हुए सर भी कुरान पढ़ते। हाथ खड़ा करते पांच बार क्या सुभान अल्लाह, इन्नी तारिकुम फीकुम मा इल्तमसक्तुम बिहि लन तदिल्लु बदी, फरमा दो चीजा छोड़ के जा रहे हैं उन्हां दा दामन मजबूती नाल पकड़ लो, एक अल्लाह दा कुरान है, दूज
जा मुहम्मद दी आल है। मेरे आल का रिश्ता मजबूती नाल पकड़ लो। मैं इंज तर्जमा करा ते ज्यादा मजा आएगा। मेरी जहरा दा नौकर बन जा, मेरे हसन दा नौकर बन जा, मेरे पुत्र हुसैन दा नौकर बन जा। हुण भी नहीं बोलिया ते बोली जरूर, मेरे अली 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 दा नौकर बन जा। कुरान दा दामन फड़ ले, पंचा दा दामन फड़ ले, जिथे पंज उथे कुरान, जिथे कुरान उथे पंज, तुझो मेरे अल, जिथे पंज उथे कुरान, जिथे पंज उथे कुरान, तुझा, जिथे पंज उथे कुरान, जिथे कुरान उथे पंज, जिथे पंज उथे कुरान, जिथे कुरान उथे पंज, सुनिया जागो, मदीने विच भी पंज कुरान, मदीने विच करबला विच भी पंज कुरान, करबला नारा हैदरी। उस बंदे नूं नारा लाना चाहिए जिहड़ा कुरान भी पढ़े। दूजे बंदे नूं शर्म आनी चाहिए कि ना मैं ओहदा पिया लैना जिहदा रिश्तेदार कुरान है। असी सारे हैं दरिया, हाँ सारे हैं दरिया, असा है दरी रहना है। दम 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 दम। हर वेले असा अली अली कहना है। दम दम हर वेले असा अली अली, असा अली अली कहना है, अली अली कहना है। عن انس الذي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم علموا اولادكم ثلاثا خصال. میرے لجپال نبی صحابہ نو بلایا کول بٹھایا لبانو ہلایا پھر کریم بولے کرم بولیا عظیم بولے عظمت والی رحیم بولے رحمت والی امین بولے امانت والی سخی بولے سخاوت والی نور بولے نورانیت والی ہادی بولے ہدایت والی سراج بولے روشنی والی امام بولے امامت والی حضور بولے رب آپ بولے اللہ دے نبی فرمانے اپنی اولاد نو تین چیزاں سکھاؤ اپنے پتراں نو تین چیزاں سکھاؤ اپنی بیٹی نو تین چیزاں سکھاؤ اللہ دے نبی تین چیزاں کیڑیاں سکھائیے اللہ دے نبی فرمانے سب تو پہلے اپنی بیٹی بیٹے نو تیرا بیٹا بولن دے قابل ہو جائے تیرا بیٹا بولن دے قابل ہو جائے تیری بیٹی بولن دے قابل ہو جائے تیری بیٹی سخنور ہو جائے تیرا بیٹا سخنور ہو جائے تیرا پتر بولنا شروع کر لے انہوں نانا نہ سکھا انہوں دادا نہ سکھا انہوں پاپا نہ سکھا انہوں ماما نہ سکھا انہوں انکل نہ سکھا یا رسول اللہ پھر کی سکھا یہ
फरमानो अपने नबी दा प्यार सिखा। ते जे जे तुसी आखो ते मैं प्यार दी तफसीर शेर च ना कर लूं, नहीं जे तुसी आखो ते प्यार दी तफसीर शेर, पुत्र बोलन दे काबल होवे ते उन्हूं आखी इंज बड़े करे, आका मेरा सोना ते सोने सोने, इंज ना करो यार, यार इम्तिहान ना लो यार, थोड़ी मेहरबानी हो सी यार, अल्लाह तेनू सलामत रखे यार, नौकर ने तो नौकरी पेश करना यार। फकीर कैलानी का जुमला है, वो ड्रामेबाज नासर मदनी का जुमला नहीं, लैला वास्ते मजनू बोलता है, हीर वास्ते रांझा बोलता है, सस्सी वास्ते पुन्नू बोलता है, पीटीआई वास्ते वो बोलता है, नून लीग वास्ते वो बोलता है, जरदारी वास्ते पिपलिया बोलता है, तू उम्मती का दा जिहड़ा मुस्तफा वास्ते भी नहीं बोलता। तुसा जवाना है जो पढ़ना ना शहजादियां हार, सोना पढ़ना है, सजाना है महफल, रौला नहीं पाना सजाना है, बोलो की करना है मेरे शहजादे बेटे, बैठ जाओ बेटे, हुण पढ़ना तुसा, देखो ना जी सुते भी उठ के आ गए बच्चे, वो बड़े बड़े हो, देखो निके निके बच्चे मुस्कुराते मेरे नबी दे नां ते है, तो जिहड़ा वड्डा जिहा अजे भी मूँह बना के इंज बैठा होवे जिवें दरियाए चनाब विच रुड़न दा प्रोग्राम है, तो फिर वो अपनी मर्जी होगी ना, मेरे नाल मिलके आखो आका मेरा सोना ते, नहीं ए तुसा पढ़िया जरूर है पर तुहाडे इंप्रेशन ठीक नहीं, बंदा वेखना ए तो मेरे वाल वेखना जरा, कई बंदे पढ़ते हैं तो पढ़ते बड़े गुस्से च ने, आका मेरा सोना इंज करके नहीं पढ़ना, इंज पढ़ना है आका मेरा सोना ते सोने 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 ने सोने सोने ने सोने सोने ने आका मेरा सोना सोने सोने ने सोने सोने ने हलीमत प्यारा ते आमना दा जैन हलीमत। यार अल्लाह तुहानू सलामत रखे यार, पर यार अजे जरा सजाओ, थोड़ा सजाया जे, जरा बहुता करके सजाओ ना, जरा दाएं बाएं पता लगे जरा, आका मेरा सोना हलीमा दा पंजां दे नौकर नूं दावत दूजे नूं दावत ही नहीं, मैं पंज वारी बोला आका मेरा, तू पंज वारी कहना सोना सोना, आका मेरा सोना ते हलीमा दा आका मेरा आका मेरा आका मेरा आका मेरा आका मेरा, हाथ बार होवे सीने दा जोर होवे मॉडर्न साउंड दा प्यार होवे, आका मेरा आका मेरा आका मेरा मुख चंद बदर शाशानी है, मत चमक दिला नूरानी है, इस सूरत नु इस सूरत नु इस सूरत नु इस सूरत नु मैं जाना मैं जाना मैं जाना मैं जाना मैं जाना मैं जान मैं जाना इस सूरत नु मैं जाना इस सूरत नु मैं जाना वश्यम शिव दुहरी والليل إذا سجى इस सूर
सूरत नु मैं जाना इस सूरत नु मैं जाना का कहने को तो नाते सब ने कहीं ये नात नसीरा पाकी है ये नात नसीरा पाकी है ये नात नसीरा पाकी है इस सूरत नु मैं जाना था के जाने जहाना का सच आखा के रब भी मैं शाना जिस शान तो शान सब बढ़िया सुभान अल्लाह मां अजमल का मां अहसन का मां अकमल का किथे मेरे अली किथे मेरे अली किथे मेरे अली किथे मेरे अली आका मेरा सोना हलीमा आका मेरा ना जड़ा बोलता नहीं ना अल्लाह करे अज राती सोवे तो यजीदी ज़ियारत होवे ते जड़ा बोलता है उन्हूं रब दे सोने यार मुस्तफा ते नाल ओदे पुत्र हुसैन दी ज़ियारत होवे आका मेरा सोना ते सोने सोने ने हलीमा दा प्यारा ते हुब नबीकुम व हुब अहली बैती मेरे हुजूर फरमा दे जदों तेरा पुत्र तेरी धी बोलन दे काबल होए उनु पहले अपने नबी दा प्यार सिखा दूजी गल ताजा मेरे आल दूजी गल अपने नबी दी अहले बैत दा प्यार सिखा जिन्हू अली दा प्यार मिल जे नबी दा प्यार मिल जे जहरा दा प्यार मिल जे हसन दा प्यार मिल जे हुसैन दा प्यार मिल जाए ओनू और चाहिदा की मैं एक जुमला कहना चाहना शेर तुसी बड़े सुनते हो तो मैं भी जरा वेख के पढ़ने पैंदे शेर जरा मैं पढ़न लगा जरा गौर न सुनना ओ हक नी बाना हक नी बाना मेरे हुसैन कहे इमरान खान का दौर है सरदारी का दौर है नून लीग का दौर है मैं चुप कर बकवास ना कर हक निभाना मेरे हुसैन कहे ढोलो चा ना लो हाथ चाह के जवाब दवा जे ये समाना मेरे समाना मेरे इंसान को बेदार तो हो लेने दो हर कौम पुकारेगी हमारे हैं हुसैन अपनी औलाद में अपने नबी का प्यार सिखाओ फिर अपने नबी दी आले बैत प्यार सिखा हजूर फिर की सिखाइए वकिरात अल कुरान नहीं कुरान दे नाते उच्ची नहीं बोल देते सुभान अल्लाह मैं जुमला कहन लगा को मर्जी तेरी होवे दी जड़ा किसी दा डाडा बेली होवे ना
दुनिया पता होंगे सदर रियाज कारी फैसल नदीम किलानी का बेली है, कौन है सदर रियाज का बेली है, अमृत जमाती सदर रियाज का बेली है, फलाना फलाने का बेली है, कुरैशी साहब का फलाना बेली है, चिश्ती साहब का फलाना बेली है, भाई का फलाना बेली है, भाई का फलाना बेली है, ए बेटे का फलाना बेली है, उस बेटे का फलाना बेली है, वह फलाना बेली है। तू अज तक एडा वड्डा हो गया तेन समझ नहीं लगी कुरान हुसैन का बेली आखो जरा सुभान अल्लाह। मैं थोड़ी हूं तबीयत ठीक करा जरा उची आखो सुभान अल्लाह। जरा मैं जरा थोड़ी तबीयत ठीक करा जरा उची बोलो सुभान अल्लाह। मैं डॉक्टर आते इलाज करन लगा, इलाज जरा ध्यान ना करवाना, दवाई देन लगा, कौड़ी होनी है जरा गौर ना ले लेना, इन सुठी ना बीमार हो जाएगा, ले लें आराम आएगा। बेली हुसैन दा है कुरान, कुरान बेली है हुसैन दा, ओ ते कटन तो बाद भी जुदा नहीं होए। तू ना रमजान च नेड़े जाए, ना शबरात दे नेड़े जाए, ना अगे पीछे नेड़े जाए, फिर हुसैनी दे ना ना होया। हुसैनी होवे जड़ा खुशी च होवे, गमी च होवे, जिथे वेखो कुरान दे नाल आशिक होवे। अलामा डॉक्टर बोल के कहते ने वो मुअज्जज थे जमाने में मुसलमान होकर हम जलीलो खार हुए तारीके कुरान तर से कुरान हमने न बुलाया होता ये जमाना न जमाने ने दिखाया होता यही है आरजू ताली आम हो जाए हर परचम से ऊंचा हर परचम से ऊंचा हर परचम से ऊंचा परचे में इस्लाम हो जा। मैं एक जुमला बोला तो तुहानू अगली गल सुनावा जी तू अगे शायद ना सुनी हो ते वे की वंडा हो जान दी जिन्हू कुरान आउंदा होवे ना उहदा खून ही दसदा है कौन है। हाय हाय तो मेरा जुमला सुट चले। सदर साहब तुहानू बड़े अरसे हो गए दीन ना लगे जरा जुमले गौर ना सुनो। उस्मान भाई तुझे फरमान सुल्तान महमूद गजनवी बैठा जो है बड़े बड़े मौलवी पीर बैठे हुए ने मैं बड़ी मेहनत ना तेरे मैंने तेरे ते बड़ा प्यार आया तो मैं गल सुनान लगा। सुल्तान महमूद गजनवी बोल के कहंदे परे मजमे दे अंदर पूरे उलमा तुहाडे विचों कोई ऐसा है वे जिहड़ा मैनूं हज़रत खिज़र अलैहि सलाम दी ज़ियारत करवाए। बड़े बड़े मौलवी चुप बड़े बड़े लोग चुप कोई बंदे नूं जरूरत ही नहीं कौन विखाएगा। पिछली सब तो एक बुढ़ा बाबा उंगली खड़ी करके कहंदे मौलवियां नूं रहन दे तेनू खिजर पाक दी ज़ियारत मैं करावांगा। पर मेरी एक शर्त है। सुल्तान ने पूछा बादशाह
उन्हें क्या बाबा जी की शर्त है? उन्हें क्या 6 महीने लगने ने मैं समंदर के किनारे ते चिल्ला करना दरिया के किनारे ते ते मेरे निके निके बच्चे ने मैं उन्होंने भुखिया मारने पैसे काट पैसे काट पैसे जेड़े बंदे खुसरिया पैसे देंगे ना वो मसला बहुता पुछते हैं नाथ खाना तो मौलविया पैसे देना चाहते उन्होंने पुछ लो चाचे देना चाहिए बड़ा पुछते नहीं उदो मसला जेड़े बंदे की बुढ़ी हर दूसरे घंटे बाजार हो ना वो मसला पुछता है हजरत साहब औरतों को कब्रस्तान जाना चाहिए हसन वाली गल बच्चे तुसी मौलवी लभदे हो शुगली हो गए ड्रामा लाए थिएटर बनाए ठट बनाए अला लला करे वो किसी गालां कढ़े किसी जंती करे किसी जन्मी करे हो जाए मैं तेन सिखा रहा मेरा मकसद सिखाना तो जे कब्रस्तान के मसले पूछने तो फिर बाजार से भी पूछा करना तो जे उलमा ते पैसे सुटना जायज नहीं या नहीं जायज तो फिर खुसरियां दी बारी भी पूछा करना उदो अपने मुंडे नूं आना बहुतियां दत्तियां लैके आवी इतरों मुंडिया के शनाती कार्ड लै जाई स्टेट बैंक सीधा ही जाई कदी गौर कीता जे तुसां गल सुन लई तो कदी मुल पै जाएगा तेरा इस तों बाद मैं शहादत अल मनसूब हो जाऊंगा बाबा जी बोल के कहंदे ने खिजर पाक की जियारत मैं करांगा पर 6 महीनों का खाना कौन देगा बादशाह नूं कीड़ा पार सी उन्हें ढेर लंगर दिता उन्हें क्या चल चिल्ला करके आ 6 महीनों तो बाद मैं जियारत करवाई तो जो मेरी तरफ रखना एक लफज भी तुसी मिस कर गए तो मजा नहीं आएगा तो फिर तुसी बेच नहीं होवोगे मैं बाबे ने शुक्र किया माड़ा बंदा सी उन्हें चंगा ढेर लंगर लभ्या खाधा पीता 6 महीने गुजर गए बाबा जी फिर आए बाबा जी फिर आए सुल्तान मोहम्मद गजनवी भी पूछता हाँ बाबा जी 6 महीने गुजर गए चिल्ला कर रहे खिजर पाक की ज़ियारत करवा ज़ियारत नहीं हो सकती बादशाह बोल के आंदा मैं तेनू छड़ना नहीं 6 महीने की टुक कर दिता तेन आंदा मैं चिल्ला करके आया जेर आंदा बड़ा गलत हो गई चिल्ला दोबारा लगना 6 महीने का खाना होर दे बादशाह ने सियाने उलमा नूं पुछिया कि जे जेरां जबरां गलत हो जाते फिर चिल्ला गलत हो जाता उन्हें आख्या गलत हो जाए भाई जे जेरां जबरां गलत हो जाते काम ही गलत हो जाता तुहानूं की लगे होवे गलत भावें सही हो तुसीं जरा जागदे रहना तुसीं मेरे वल वेंदे रहना जरा इंजे इंजे तुहाडे कोल मौलवी आ गए जिहड़े दीन च मौणे ने यानी वह पूरा नाजरा भी नहीं जानते तो तुहानूं तकरीरां सुनाई आउंदा उल के रखे काम आना तो तुसीं आंदे आह आह बड़ा ठट आया क्या बात क्या बात यह रिकॉर्डिंग हो रही है मॉडर्न साउंड कर रहा मैं जिम्मेदारी कह रहा थोड़े सियालकोट का एक पिंड ना की लेना है एवं अगे उन्होंने बड़ा मसला होया फिर उन्होंने हो जाएगा तो मैं मुड़ना कोई नहीं मैं तो कहने रहना उन्होंने फेसबुक तो एक मौलवी सुनिया तो साढ़े शहर आ गया कहते ने किलानी साहब आ बंदा बड़ा कमाल बंदा बल्ले बल्ले इनू मिलना है इनू बुलाना दस मरम की मैं आख्या छेती करो मैं मदरसे के मुंडे को आख्या मैं पुत्र इन फलाने माम से लै जाओ उ बाल पे कटते उन्हें शबीर शाह की तकरीर रट के ना कमरे किसी च बह के अगे वो पता नहीं कंप्यूटर से की टीचिंग बीटिंग उरे की करते मजमा किसी का बंदा कोई वह मुंडिया सुन लिया उन्हें क्या मौलवी बड़ा बुला है इन्हें ही बुलाना वो गए तो वाल पे कट्टे मूँह लमका के आ गए ये टाइम नहीं देंदे मैं क्या मैं तुम्हें देंदा ही नहीं ऐ कौम का मियार है उल्लू का कन बंदा होवे तुहाडे इलाके का चलो बाहर ना जाओ तुहाडे इलाके का होवे उन्हें फेसबुक से वेखो तो हीरो बने हुंदा नहीं समझते गल मेरी हाल ही कोई नहीं रह गए बरहाल जुमले गौर ना सुने उन्हें क्या खिजर पाक की जियारत तो होगी पर चिल्ला गलत हो गया 6 महीनों का खाना और दे बादशाह ने रज के लंगर दिता और पीर सैयद इरफान शाह मश्ती जमात के बहुत बड़े इमाम ने साड़ी दे मैं उन्होंने एक जुमला कहन लगा वह कहते होंगे क्योंकि जुमला उन्होंने उन्होंने वाह कुरान मैं तेरे सदके जावा और जिन्हों पूरा कुरान नहीं आता सिर्फ दो रुकू आते ना जुमे की जुमे राती वह भी नाज विखा है
कोई आके ना हजरत जी साढ़े घर खत्म पढ़ो तो आंदा बिरयानी पकाएगा वो आंदा चाट मौलवी बिरयानी प्याने नाल रहते भी बना दा कुरान दे सदके उंज भी रजा के कला ये तो कुरान दा सदका तेरा कमाल थोड़ा ही बाबा जी चले गए छे महीने गुजर गए बाबा जी लौट के आ गए हजरत महमूद गजनवी बैठे हुए ने फरमा बाबा जी खिजर पाक की जियारत करवाओ वजीफा करके आ गए हो फरमा मैं वजीफा करके आ गया आंदा चलो जियारत करवाओ बोल के बाबा जवाब देंदा है बादशाह ना मैनू चिल्ले का पता ही ना मैनू किसे दुआ का पता ही मैं ते भुखा पिया मरदा सा मैनू मौका मिल गया तेरी गल काबू कर ली महाराज के रोटी साल दी कमा ली मैं फराड कीता है मैं तेनू खिजर कितों मिलावा बादशाह नू गुस्सा आया उन्हें आख्या बाबे दी सजा की होनी चाहिए उन्हें अपने सारे वजीर इकट्ठे कर ले एक वजीर को पूछया इस बाबे ने मेरे नाल फराड कीता है मैं बादशाह हाँ दस दी सजा की होनी चाहिए वो बोल के कह गए बादशाह एदे टुकड़े टुकड़े टोटे टोटे कर दे उन्हें दूसरे वजीर नू पूछया तू दस इहदा की करिए वो कहंदा बादशाह इहनू कुत्ते आगे पा इहदे टोटे ना करिए ने जल्दी मर जाने इहनू कुत्ते नोचन इहदे उत्ते कुत्ते छोड़ दे इहनू कुत्ते खा जान इहनू पता लगे बादशाह नाल धोखा किवें करी दे आखरी नुक्कर ते बादशाह दा सब तो प्यारा वजीर जिदा नाम हजरत अयाज है ओ खलोता होया है बादशाह बोल के पूछदा है अयाज इस बाबे दी सजा की है अयाज बोल के कहता है ना टोटे करी ना कुत्तियां यके पाई ये मोमने नू माफ कर दे एक और बाबा कोल खलोता सी ओ बाबा आंदा इन्हां तिन्नां बंदिआं सच आख्या इन्हां तिन्नां बंदिआं बादशाह सिर फड़ लिया एक वजीर आंदा टोटे टोटे कर दे दूजा आंदा कुत्तियां के पा जे त्रीजा आंदा इहनूं माफ कर दे ते इह बाबा चंगा आंदा सारे सही ने उहने पुछिआ बाबा जी इह तिन्ने किवें सही तिन्नां चों ते कोई इक सही है या तो इन्हें टोटे करा वो सही है या कुत्तियां के पावा वो सही है तो या माफ करने वाले की गल मना वो सही है तू आना तिन्ने ही सही ने यह चंगी गल की है त्रैवे भी कभी सही हो गल वंड बाबा सही दस मैं बाबा बोल के कहता बादशाह गल जिन्हें आख्या टोटे टोटे कर दे कसाई कसाई का कम होंगे टोटे टोटे करा वो फितरत टोटे टोटे कर इन्हें झूठ नहीं बोलिया ने अपनी फितरत के मुताबिक सच्ची गल की है टोटे कर जिन्हें आख्या कुत्ते छोड़ दे ये खाना बदोशां दा पुत्तर है इन्हें कुत्ते रखे हुए ने कुत्तियां दी लड़ाइया कराते हैं कुत्ते पाल दें कुत्ते ही वेच दें इन्हें अपना खानदानी कम दसिया इन्हें उही दसिया जो ये कर दे बादशाह जिन्हें आख्या माफ कर दे इन्ने साल गुजर गए तेनू पता ही नहीं ये तेरा वजीर अयाज ना मोची है ना तरखान है ना चीमा है ना चट्टा है ना बट्टू है ना शेख है ना हंजरा है ना मलक है फिर बाबा है कौन है बाबा बोल के कहंदे सैयद है बोलो ये कौन है बोलो जरा ये कौन है ना सैयदां दे नौकर जरा हाथ खड़ा करके बोलो ये कौन है तो बाबा बोल के कहंदा बादशाह इन्होंने अपने निके निके अली असगर नूं कुआया अली अकबर दे टुकड़े कराए उन्हों मुहम्मद दे टुकड़े कराए ये बदला नहीं लेंदे कुर्बानी देंदे ने ये लेंदे नहीं देंदे ने ये सैयद है ना सैयद बदला नहीं लेंदे सैयद माफ कर देंदे ऐ तो मेरे वालों वेखना अयाज ने इंज कंड परता।
उन्हें क्या बाबा मैं छुपया होया सा तो तू इन्हें दस चढ़िया सैयद तुहाडे कैमनाबाद मोड़दा है कि तुहाडे कोले ते सोना पीर नां दा मौलवी आउंदा है जे वह कसाई ना हो तो मेरे ना जिथे तेरा दिल करे चैलेंज मेरा तेरा वह सैयद लहांदा तो तुसी सुननी जो दिल दबी है वो मैनू की है मैनू को टेंशन तो सुन लगो जाफर कुरैशी सुनी आओ तुसी सुन लगो मुलाजम सांडोगर सुनी आओ मैं की कहना को मसला भी होंदा जी को गल भी होंदी जी को नमाज का भी पता जी को कुरान का भी इलम जी सुनी आओ लड़ो जो दिल करी आओ कदी तुझो की कदी गौर किया जरा जाके सुन अयाज ने जो वेख्या ते बोल क्या क्या बाबा मेरा किसे नहीं सी पता ते तू दस चले एक दौर से जो सैयद छुपते सन हुण नाल नक्शे लैके फिरदे ने वेख लै भावें साडे कोल उसी सैयद अयाज रो पे जवाब देने लगा मेरा जाके सुने आंदे बाबा जी चुप करके खलो जा हिलिया जे ना फरमांदे ने सुल्तान महमूद गजनवी इन्हें मेरा राज खोलिया है मैं एदा खोलांगा इन्हें दसे मैं सैयदा जिन्नू तू लभदा फिरदा है ए खिज़र अजमत आले नबी अल्लाह तुहानू आबाद रखे नबी दे गुलामो वसदे रवो हलाली मामा दे हलाली मवाली पुत्र हाथ खड़ा करो मेरे नाल अहले बैत दी नौकरी देवो अजमत आले नबी अजमत आले नबी ते आ भूल फिर कौन मौला हुसैन अपनी अम्मी जान दी गोद च पे रोंदे ने मेरे नबी गली विच जांदे हो वापस आ गए फरमा बेटी जहरा जी बाबा फरमा मेरी बिटिया हुसैन रोया है जी बाबा फरमा इनू रोन ना दिया कर हुसैन रोवे मैनू तकलीफ दी है नबी दे गुलामो जरा तुजो करो हुसैन अपनी अम्मी दे चमन च रोवे अपने बाबे अली दे गुलशन च रोवे नाने दे शहर च रोवे अपने बाबे अली दे घर विच रोवे माँ दी गोद च रोवे नबी फरमांदे ने मैनू तकलीफ दी है मेरा पुत्र रोन ना दिया कर एदे रोन दा पीरियड बड़ा लंबा है इनू रोन ना दिया कर हुसैन जदों नाने दा शहर छड़ के टुरे होणगे नबी किवें रोए होणगे अली किवें रोए होणगे ज़हरा किवें रोईयां होणगियां मौला हसन किवें रोए होणगे हुसैन दीदी सुगरा किवें रोई होएगी जदों नानी दा शहर छोड़ के जिस शहर च हुसैन जम्मिया है हुसैन पलिया है नानी दी मस्जिद छोड़ के हुसैन जदों टुरिया होएगा मदीने दे जर्रे किवें रोए होणगे आसमान दियां हूरां किवें रोईयां होणगियां फिर तीन दिन दे दरियाए सैयद
जो पानी बंद किते होणगे कौसर ते वाली दे पुत्रां दे फिर नबी किवें तड़पे होणगे अली किवें तड़पे होणगे फिर पानी रोटी खाना अर्श बल दे जिक्र जारी है तिलावत जारी है इबादत जारी है नमाज जारी है क्योंकि नबी फरमाते जिथे असी पंजा उथे कुरान है जिथे कुरान है उथे हुसैन जदों सवेरे दसवीं मुहर्रम है रात नौवीं दिन नौवीं दा लग गया ते रात दसवीं दी आई गाजी अब्बास नूं बुलाया मेरे मौला ने फरमाया अलमदार इन्हां दुनिया दे कुत्तियां नूं कह अज दी रात जरा ठहर जाओ कल दिहाड़ा भी जुमे दा ते मेरे नाने दा फरमान पूरा हो लैन दिओ जरा हाय फरमाया अज दी रात सानूं दिओ कादे वास्ते सकीना नाल प्यार करना जी उन्हां मुहम्मद नूं कोई गल समझानी गई मामे ज़ैनुल आबिदीन अलैहि सलाम नूं फरमान नहीं असीं रज के कुरान पढ़ना हाय असीं रज के की पढ़ना तुसीं गल दा गौर ही नहीं कीता मेरे मौला हुसैन ने फरमाया असीं रज के अज कुरान पढ़ना इशा दी नमाज पढ़ी अज कुरान पढ़े कारी फैसल नदीम केलानी अज कुरान पढ़े कोई कारी अज कुरान पढ़े कोई आलिम तुसीं आंदे हो क्या बात है ते कदी दिल ला के ते टिल ला के ते कदी हुस्ने मुहब्बत ना बोले ते मेरा दिल ठंडा हो जाए ओए नबी दे गुलामो जरा जाग के मैनू दसो ओए नबी दे नौकरो मैनू जरा जाग के दसो जदों कुरान ओ पढ़े जिदे सामने कुरान उतरिया हो मैं एक जुमला कहवा तुसी जाग दे वो नाराज ना हो तो इश्क नाल बोलिया जे जरूर कुरान दा आशिक मैं मेरा आशिक कुरान नहीं हुसैन ओ आशिक है जेड़ा कुरान आशिक है हुसैन कुरान दा आशिक है इस जुमले जाया कर छड़िया यकीन तुहानू सुनिया नू बोलने दा पता लग जाए तो हुण किधरे दी किधरे गल पड़ जांदी हुसैन होवे जिहदा कुरान आशिक है कुरान होवे जिहदा हुसैन आशिक है इमाम अली मुकाम ने फरमाया अली अकबर पुत्र दीवा बंद कर दियो इन्हां सारिआं नूं आखो दुश्मनी साडे नाल इन्हां कुत्तिआं दी तुसीं टोर जो सारे जिहड़ा यजीद दे बारे नरम गोशा रखे कोई मनाजरा नहीं कोई चैलेंज नहीं कोई गल नहीं कोई बात नहीं एक गल करन लगा मैनूं नहीं पता तुसीं कित्थों कित्थों आए हो ते की तुहाडा अकीदा ते नजरिया है एक गल मेरी याद रखी जेड़ा यजीद दे बारे नरम गोशा रखे यजीद दे बारे अच्छी सोच रखे मैं इको ही कहांगा जदों तू मरे तेन यजीद नजर आए जदों मैं मरा मैं हुसैन नजर आया बेशुमार कुछ बोलो यजीदियत यजीदियत मैं तो नवा नारा दसन लगा मुर्दाबाद नाल काम नहीं चल रहा मैं कहना यजीदियत तुहां कहना लख दी लानत थोड़ी नहीं पानी लख कम अज कम पानी यजीदियत होली बोले तो ओदे ते यजीदियत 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 ते मैं कहना हुसैनियत तुहां कहना रहमत ही रहमत हुसैनियत हाय हाय मजा लाया जरा हुसैनियत दीन नाने दा बचाया है अली दे पुत्रा अली दे पुत्रा हाथ खड़ा करके मैं नाल शेर पढ़ो अगली गल करो दीन नाने दा बचाया है अली दे पुत्रा अली दे पुत्रा चढ़ के ने दे कुरान सुनाया है अली दे पुत्रा अली दे पुत्रा सारी रात बीत गई सरकी दा वेला आया है फरमा दीवा बालो जो दीवा बाले फरमा गादी अब्बास वेखो अली अकबर पुत्र वेखो कौन गया है कौन बैठा हो है जो दीवा बाले आए जाना दूर दी गल कोई अपनी जगह तो सिरकिया तक भी नहीं
सैरी का वेला हो सैरी का टाइम हो मेरे मौला फरमावे मेरा ये कबर पुत्र कितने वे हजूर मैं आ जा रहा सहरी वेले सहरी वेले चिड़िया बोल आवाज हुसैन ने मारी अली अकबर पुत्री अजान सुना दे अज जग तो जानी बारी हजूर मियां मोहम्मद साहब फरमाते ने ओए सिखां उत्ते मक्खन पकाना डाटा औखा कमे सिर दे के दीन बचाना शाह हुसैन दक्का अजीजा निगरामी आखिरी शेर पढ़ने में इसके बाद शहादत पढ़न लगा जरा जाग के सुनिए मियां साहब का शेर नहीं ये मियां साहब का फतवा है मियां साहब का शेर नहीं रूमी कश्मीर का फतवा है सुखन दे कलंदर का फतवा है वलिया दे बादशाह मियां मोहम्मद साहब का फतवा है शेर नहीं है फतवा है मैं पढ़न लगा सरकार मियां साहब फरमांदे लख हजार नमाजा पढ़िए कदी कबूल नहीं करदा आद नबी औलाद अली ते जेड़ा दुरूद नहीं पढ़दा हजरत इमाम अली मुकाम आपने फरमा लिया अकबर पुत्र बांग दे जरा आजान ना तपदी रेते सैरी वेला पता नहीं तुहाडे दिल है कि नहीं अजानो देन लगिया जड़ा हम शकले रसूल सकीना बोली ये निपुपो अजान सुन ले बाजी अजान सुन ले नियमी मिलेला अजान सुन ले नियमा शहर बानो अजान सुन ले फिर अकबर दी अजान नजर नहीं आएगी अजान सुनाई नहीं देगी करबला दे तपदे रेगिस्तान अंदर सहरी वेले मेरे सैयद ने अजान दिती है हम शक्ल रसूल ने अजान दिती है अजान सुनना लियो जो कोई सुर विच अजान पड़े दर्द नाल पड़े लोग तड़प जाने दौड़ते ने अदने वेखिए कौन पड़े अजान पढ़न आला हुसैन दा पुत्र है अजान पढ़न आला प्यासा सैयद है अजान पढ़न आला नामे मुस्तफा दा हम शक्ल है जो अली अकबर ने अजान दिती हूरा दिया चीखा निकल गईया गिलमा दिया आही निकल गईया जमील दे दर्रे कम गए ने अली अकबर ने अजान दिती है बैना दिए नी बाजी बड़ी दूर बैठी हुई है नी सुगरा बाजी नी वीरानल प्रावानू बड़ा प्यार बैना नू वीरानल बड़े मान हुंदे ने बड़िया उम्मीदा हुंदिया ने नी बाजी बड़ी दूर बैठी हुई है नी कदी सुन दी इंज लगते ही जिम्मे मेरे नाना बोलते ने इंज लगते ही करबला नहीं जिम्मे नाने दा शहर मदीना है सैयद ने अजान दिती है यजीदी कुत्ते भी डर गए ऐसी अजान दिती है फिर मेरे ईमान पुत्र दी पेशानी चुमी जमात कराने वास्ते मौला हुसैन अगे आए ने नमाज पढ़ाई है अमूमन फजर दी नमाज अंदर कुरान दी तिलावत ज्यादा कीती जाती है आयात ज्यादा पढ़िया जांदियां ने हुसैन ने अज कुरान पढ़िया है
दुनिया दे कारी इंज पढ़ी नहीं सकते, इंज कोई सुनी नहीं सकता। जिमें हुसैन दे पुत्रां सुने आए, वीरां सुने आए, गुलामा नौकरां सुने आए, जमीन कायनात मिसाल दिल तो का सर है। नमाज खत्म हुई है, मेरे इमाम ने इमाम हुज्जत दा खुतबा दिता है, फरमा यजीदी कुत्तियो पहचानो मैं कौन, मेनू नाना कंधे ते सजा दे रे, मेनू जुबान चुसा दे रे, मेनू सीने ना लांदे रे, पहचानो मैं कौन। इस वक्त जमीन दे चेहरे ते मैं नाने दा कल्ला ही नवासा रे, ओए मेरा नाम हुसैन, मेरे बाप दा नाम अली है, मेरी अम्मी बतूल है, साढ़े घर जिबरील वर्गे इजाजत तो बगैर नहीं गए आते, और साडा घर यो है जिते हूरा नौकरी देंदिया ने, फरिश्ते चक्की चलाने ने, सानू झूला झूलाने हूरा समान धोदिया रही, पहचानो मैं कौन। मगर जिदे ते यजीदी कुत्ते दे दुनिया सवार होए ओनू किवें पता लगे कौन है। एक एक करके टुर गए सारे, हुण आई हुसैन दीवारी, एक एक करके टुर गए सारे, हुण आई हुसैन दीवारी, भैण आखे मैं सदके वीरा, मेरी जान तेरे तू वारी, पैना खे में सदके वीरा, वा मेरे मौला हुसैन, ओए अली अकबर दे लाशा प्या होया है, ओए नबी दे गुलाम जिदो किसे दे भरा दी मैयत पई होए, किसे दे अबू दी मैयत पई होए, किसे घर फौतगी होए मैयत पई होए, कोहराम मच जाने ने, वाह हुसैन मैं तेरी इस्तकामत तो सदके तेरे पुत्रां दे लाशे बिखरे होए ने, वीरां दे टुकड़े होए पए ने, परदे विच भैणां कह रहियां ने भाई जान चलो जंद कड़ियां दीदार दिए दियो, भाई जान चलो अपनिया पैना नल प्यार करना ले ओ, मेरे बेच दिल नहीं जे मैं किवें दसा। हुसैन ने अमामा पहने आए, बाबे अली दी जुल्फकारे हैदरी पकड़ी है, खैमे विच दाखल हो के कहंदे ने नी ज़ैनब बाजी, जिदों मेराज नबी नू होया जिबरील बुराक थमाया, जदों अली वल खैबर चले ना ना आप चढ़ाया, अज कोई नहीं रह गया मैनू सवार करावण वाला, जदो वार हुसैन दयाया, सुन आवाजा परदे अंदर बीबी ज़ैनब फरमाया, वे नारो वीरन नारो, ज़ैनब पाक फरमाया, पकड़ के वाग घोड़े दी बीबी, अर्ज करें दी वीरन चढ़वे सवारी उत्ते, मेरी मां अमड़ी दे जाया। हजरत इमामे अली मुकाम जदों अंदर खैमे विच गए ने, ज़ैनब दे आंसू निकल आए ने, अर्ज कर दिया ने भाई जान चलो, फरमानी ज़ैनब क्यों रोई है, अरज कर दिया ने वीरा अगे मैनू डर कोई नहीं सी, मैनू पता सी मेरे परदे दा मुहाफ़िज़ मेरा वीर है, मेरा वीर तू टुर चलिया है,
साडे घर वल ते कदी फरिश्तियां भी जाती नहीं मारी। मैं मुसाफर गरीब उल वतन एनी दूर नाने दे शहर तो टुर चले आए वीरा पता नहीं की बनना है। फरमाया बद जल्दी आओ फुप्पो अपनी नुसीने नल्लो। फरमाया ज़ैनब रो ना इस्तिकामत इख्तियार करो जिदा कोई ना होए मेरा अल्लाह रसूल ओदा हुंदे ने। हजरत फरमांदे ने ज़ैनब उमर चो निक्की है वड्डे भरा निक्कियां भैणा नू प्यार दे देने पर अज हुसैन दा दिल करदा है ज़ैनब तू निक्की हो के वड्डी बन जा। नी जरा वीर नू प्यार दे दे नी मां दी तसल्ली याद आ जाएगी। नी अज वड्डी बन जा नी मेरी बहना मैनू प्यार दे दे। करबला दे मैदान च कोहराम मच गया है अजीजा ने गिरावी उम्मे कुलसूम प्यार पिया कर दिया ने। सैयदा ज़ैनब वीर दे लब चुम के कह दिया ने नाना आ लब जे जिन्नू चुम दे रहो नाना जी मेरा वीर टुरन लग गया है। अम्मा ज़हरा मेरा वीर चलाई आज तेरे दुध दे आज तेरे दुध दी लाज रखन चली। मेरे भाई जान हसन मेरा वीर टुरन लगे आए अल्लाह मेरे वीर दी खैर करी। खैमी अगर इमाम पे मिलने ले कदी किसे दा खैमा है कदी किसे दा अल मुख्तजिर शहरबानों दा खैमा आया है। हजरत इमाम गए ने शहरबानो उठ के खड़िया हो गई फरमानी शहरबानो नी तक ले सरताज नू फिर हुसैन नजर नहीं होने गए। अरज कर दिया ने मौला हुसैन मेरा तन मन तेरे कदमा तो कुर्बान जिंदगी अल्लर तेरी बीवियां आका कदी रोटी पानी में तखीर हो गई है ऐसे बीवी को जुमला निकल गया है। आका हुसैन माफ कर दियो फरमानी ना इंज कह शहरबानो मैं तेरी वफा दी कसम देवांगा अपने नाना दी बारगाह रब दी बारगाह शहरबानो इंज ना कर। शहरबानो रस कर दिया ने मौला हुसैन मैं करस करनी है। फरमादा शहरबानो सो वरी कर की कहना चाहनी है जल्दी कर वक्त थोड़ा है। अरस कर दिया ने आका जदो लोकां दियां धीआं उजड़ दियां ने प्योआं दे ने नी मैं सिर ते आवां भराआं दे ने मैं हैवां मावां आंदियां ने मैं हैवां जे मापे ना होण फिर पेके सोहरे आंदे नी बच्ची फिकर ना कर असीं आवां। आका मैनू इक गल दसी जाओ लोकां दियां जद उजड़ल दियां टुर जांदियां जे पेके मैं उजड़ी किस बूए बैठा। आका हुसैन मैं उजड़ी मेरा कोई वीर नहीं तेरे जान तो बाद मेरे सिर दे मेरे वीर कोई नहीं जड़े हथ रखे मैनू संभाला दे। लोकां दियां जद उजड़तियां टुर जांदियां ने पेके मैं उजड़ी किस बूए बैठा ना सारे रहे ना पेके। पकड़ो अपनी बाबी नू तसली दियो। सैयदा ने तसली दिती इमाम खैमे चो बाहर निकलन लगे छोटी जी बच्ची जिदा नां सकीना है। अबू दा पल्ला पकड़े आयो है
आंदी अबू भुल गए हो फरमाना बिटिया ना कदी बाप बीतियां नू भुले ने ना मेरी बिटिया मेरे इमामे अली मुकाम नीचे बह गए नन्हियां बेटियां बापा नाल किवें प्यार करदियां ने जदों घरों निकलदे हो किवें मुहब्बत करदियां ने जदों जांदे हो सुत्तियां भी होण उठ के सीने ते छोटियां बेटियां लेट जांदियां ने सकीना रस करदियां ने अबू जी जदों मैनू नींद नहीं आउंदी मैं तुहाडे सीना पाक ते लेट जांदी आं अबू जान हुण तुसीं भी चल्लिओ मैं किदे सीने ते आराम करांगी अबू कित्थों ढूंढांगी खेती अली की कट गई बस्ती उजड़ गई परदेस में हुसैन से जैन बिछड़ गई हजरत सकीना रस कर दियां अबू जान आखरी बारी मिल लो आखरी बारी मिल लो सियालकोट एयरपोर्ट दे करीब रहंदे हो जदों कोई प्यारिआं नूं छड्डण जाओ एयरपोर्ट ते बच्चियां रोवन पुछिए की होया बेटा कहंदियां ने अंकल जी मेरा वीर बार चलिआ है तां रोनियां खैर नाल जाए अबू बार गए ने दुआ करनियां खैर नाल जाए जिदा अबू बार जाए उन्हूं पता है अबू लौट आउणा है छे महीने साल बाद अबू आ जाणगे पर सकीना नूं पता है अबू हुण गए फिर कदी लौट के नहीं आउणगे ओए जिन्ना तियां दे बाप टुर जां उन्हां दी कोई जिंदगी नहीं ओ डरदियां शोहर के नहीं बोलदियां भरावां अगे नहीं बोलदियां वीरां दी कंड वेख के मिजाज वेख के गल करदियां उन्हां नूं पता हुंदा है हुण साडे पिछे खबर लैण आला कोई नहीं जदों मेरी मां दी बेटी सीने लगी हज़रत फरमांदे ने नी सकीना कोई गल कर ले अबू नाल अरज करदी अबू मैं ते मिल लिया है पर जेड़ी मेरी बाजी मदीने विच बह के उड़ीकदी है अबू मेरी बाजी काफले वेंदी होएगी उरे मेरे वीर आए ने फरमाया नी बाजी नू कह दई ईदां ते शबरातां आईआं सब लोक करां वल्याए ओ नहीं आउंदे फेर मुहम्मद मौत जिनू लै जाए मेरे च इन्ना हौसला नहीं कि मैं अगे बयान कर सकां मुख्तसर करना जो ती मेरे इमाम दी सीने लगी होएगी प्यासी बेटी निकिया जिया तिया कहना बाबा मैं चॉकलेट लेना है ते भरावां नूं प्यो आखन ना लिया के दे ते लेट हो जाए ते गुस्से नाल आंदे ने तूं सुनिया नहीं है मेरी बेटी भी कहंदी है सकीना इमामे आली मुकाम फरमाने ओए सजाद अरज कीती जी अबू जी फरमाया मेरी बेटी अजे निक्की है हौली हौली संभल जाएगी ओए मदीने जाने चजे बड़ा टैम है कदी कूफे दे बाजारा विच रोएगी कदी दमिश्क दे बाजारा विच रोएगी जदों मदीने जाएगी लोकां दियां बेटियां अपने बापा दे इस्तकबाल लई दरवाजे ते आउणगियां इहनूं अपने अबू याद आउणगे रोएगी मेरा पुत्तर चिड़की ना मेरी बेटी नूं सकीना नूं चिड़क ना मारी मेरी बिटिया नूं प्यार करी अपनियां भैणां नाल प्यार करन आलियो
निक्की जी को गल करे बर्दाश्त नहीं कर दे। हुसैन फरमाते ने मेरी निक्की जी दी जो बुड़ याद करे वो सजा ले चिड़की ना वो इनू अकबर याद आएगा इनू चिड़की ला वो इनू मुहम्मद याद आने गए चिड़की ना वो इनू अपना चाचा बास याद आएगा। अलमुख्तसर मेरा इमाम बाहर निकले अमामा शरीफ पहने ज़ुल्फ़कारे हैदरी पकड़ी मेरे नबी दी दस्तार पहनी सवारी ते सवार होया खैमिया विच कोहराम मच गया सकीना दी अम्मी जल्दी आ नहीं फिर अबू नजर नहीं माएगा बाप दा लाशा पिया होवे ना ते जदों वीर आके मैय चुकन लगे ना कब्रस्तान जनादे ले जान वास्ते ते पैणा दियां ने भाई जान एक मिनट ठहर जा अल्लाह सवारी टुरन लगी है सकीना हथ जोड़ के आंदी है नी एक मिनट रुक जाई नी सवारी है ना टुरी मैनू अबू नजर नहीं आउणगे मेरे च वस नहीं आले बैद दा नौकरा मैं भी तियां वाला अल्लाह जो घरों निकली दे ना बेटिया दियां पापा ना रात नूं बाहर जाया कर सारी रात ही बाहर रहना पापा कदों आएगा ये तेरी मेरी बेटी है जो हुसैन निकले होंगे सकीना दी अबू जी एक मसला दस जाओ लोकी यतीम किन्नू आंदे ने मेरे इमाम ने एड़ी लगाई फरमानी सवारी है टोर सवारी नहीं टुरदी फरमानी टोर नहीं सारिया नू लैके गई है मेरी बारी क्यों नहीं टुरदी सवारी चेहरा कड़ी मुड़ी खैमे अल कर दी आंदी है मौला जरा वेख ते सही हुसैन खैमे च बेकिया परदे दे पिछे सकीना निके निके हथ बन के आंदी है नी ना जाई मैं यतीम हो जागी सैन नीचे उतरे बेटी नू सीने लगाया प्यार किया फिर अली दा पुत्र गया लोगों मैं किवें इस्तकामत बयान करा जड़ा पुत्रां दे लाशियां तो लग के गया होवे परावां दे टुकड़े छोड़ के गया होवे पैना रोंदियां छोड़ के गया होवे वाह हुसैन मैं तेरी असमत तो कुर्बान अजीजा ने गिरामी आसमान अज इब्राहिम दी छुरी भुल गया है ज़करिया दे पुत्र यहिया दा सर भुल गया है नबी दे पुत्र अल गौर पे करदा है अली दा पुत्र जिदो निकलिया दुनिया दे कुत्ते कंब गए डर गए नस गए कि शेर की आमद है कि रन कांप रहा है अली दा पुत्र गया मेरे इमामे इमाम अली रज़ा अलैहि सलाम को लो किसे पूछया ए इमाम अली रजा मैं आखिरी जुमला कह के मुकान लगा माजरत मेरे च हिम्मत नहीं मैं होर बयान करा दो जुमले सुना लगा आखिरी बड़ा सुनया होगा फकीर दे जुमले न्याजी लै जाई मेरे मौला दी न्याजी मैं सुना लगा इमाम अली रजा को किसे पूछया हजूर तुहाड़े बाबा हुसैन नू तीरां दे किन्ने जख्म लगे सन कोई 33 कहिंदा है कोई 34 कहिंदा है कोई 100 किन्ने कहिंदा है फरमाया रहण दे ओए मेरे बाप दे जख्म ना पूछ हजूर नहीं दसो फरमा रहन दे हजूर दसो फरमा रहन दे अर्ज कीती हजूर जरूर दसो फरमा मेरे हुसैन नु इन्ने जख्म आए जिन्ने कुरान दे हरफ ने इमाम मूसा काजम को किसे पूछया मौला हुसैन जदो जख्मी हो के सवारी तो डिगे करबला दी जमीन ते मैं आखिरी जुमला पढ़न लगा मौला दसो इमाम मूसा काजम अलैहि सलाम दसो मेरे मौला किन्नी देर च जमीन च डिगे फरमा 9 मिनट लग गए हजूर सवारी तो डिगन लग गया ते सेकंड नहीं लगदा फरमाया
18,000 तीरां दे विच्चों जो मेरा हुसैन कटदा होया डिगया, 9 मिनट लग गए, हुसैन जो कट के जमीन ते गिरया ते दाएं वेख्या बाएं वेख्या अगे वेख्या पिछे वेख्या, मेरे रब दी आवाज आई, हुसैन की वेने, फरमा मौला अज नाने दी दित्ती अजान दी लाज रखनी है, सजदा कर रहे काबा पे आवे ना, फरमा हुसैन बस कर दे बस कर दे बस कर दे, हुसैन बस कर दे, हुण तू काबा ना वेख, काबा तेनू पे आवेदा है। कहंदी ले आओ जाके मेरे बाप दी खबर, सुगरा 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 नुखा गई है जुदाई हुसैन दी, करबल जांदे आते जमाने ने वेख्या मुड़ के सवारी घर नूं नयाई हुसैन दी। बेलियो पंज कुरान नल ते कुरान पंजा नल, कुरान अल्लाह दी रस्सी है ते अहले बैत अल्लाह दी रस्सी है, जिन्हें हजरत जुनैद बगदादी ने एक तसव्वुफ ते किताब लिखी 12 साल च लिखी, फिर 12 साल उन्हों छानबीन करते रहे, 12 साल सोचते रहे लोगों नूं दिया के ना दिया, 36 साल लगे ते वो किताब बंद करके ते एक गुलाम नूं आख्या जाए इन दजला च सुटिया, उन्हें दजला च जाके सुटी ते दजला ने राह दे दी, उन्हें आके पुछया ऐ जुनैद बगदादी इहदे विच की सी, फरमा रहण दे हजूर दसो, फरमाया मैं तसव्वुफ ते ऐसे मोती लिखे सन, 12 साल सोचता रहा, 12 साल लिखता रहा, 12 साल सोचता रहा इनू अगे भेजा के ना भेजा, फिर जो मेरी नज़र कुरान ते अहले बैत ते गई तो मैं क्या कुरान ते अहले बैत ही काफ़ी है, मेरी किताब की कड़ी औकात है, तो जिन्हें कुरान पकड़ लिया तो अहले बैत का दामन पकड़ लिया वह कामयाब हो गया, जिन्हें कुरान पकड़ लिया तो अहले बैत का दामन पकड़ लिया। मैं सियालकोट यो एक जुमला कहन लगा, टोलो चांद तुहाड़ा गाँव है, इमाम अली सरकार दे बूहे ते जांदे हो ना, तो उन्हां दीआं धीआं पुत्रा दा पता है कित्थे ने कित्थे नहीं, मगर जदों भी जांदे हो ते उत्थे कुरान पढ़ींदा हुंदा है, अजे भी पता नहीं लगा सैयद किन्ना नाल ने, जदों लाहौर जांदे हो रात दे 3 बजे भी जाओ ना दाता साहब दे अगलियां दा पता ना पिछलियां दा, मगर जदों दाता दे बूहे ते जाओ ते उत्थे अद्धी राती भी लोग कुरान पढ़दे हुंदे ने, अजे भी पता नहीं लगा सैयद कुरान नाल ने ते कुरान सैयदां दे नाल, अज भी कामयाब होना चाहते हो तो कुरान का भी दामन पकड़ लो, अहले बैत का भी दामन पकड़ लो, अल्लाह तुहाडी मेरी हाजरी कबूल फरमाए, अल्लाह इन्हां मेरे नौजवानों की हाजरी कबूल फरमाए, आमीन वबा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन। एक शेर खड़े हो जो मैं सलाम का पढ़ना, अदब ना पढ़ियो फिर दुआ हो जाएगी।